मध्य प्रदेश में खांसी की दवा कोल्ड्रिफ पीने से कम 14 बच्चों की मौत हो गई है। मेरे बच्चे को 16 अगस्त को नॉर्मल बुखार आया था, तो हमने 17 तारीख को प्रवीण सोनी क्लिनिक परासिया लेके आए थे। कुछ आराम नहीं दिखा तो फिर 20 तारीख को फिर लेके आए प्रवीण सोनी के क्लिनिक में। तो 20 तारीख को उन्हें ये कोल्ड्रिप सिरप जो अभी न्यूज़ में चल रहा है वो और टैबलेट दिया था। 2 दिन पिलाए बच्चे को, 22 अगस्त से उसको उल्टी चालू हो गई और 1 तारीख को शाम को बच्चे ने दम तोड़ दिया था। ये दवा तमिलनाडु की कंपनी श्रेसन फार्मा ने बनाई थी। जांच में पाया गया कि कोल्ड्रिफ सिरप में डाइथिलीन ग्लाइकोल यानी डीईजी की मात्रा तय सीमा से कहीं अधिक थी। अधिकारियों के मुताबिक भोपाल लैब रिपोर्ट में इसकी पुष्टि हुई है। 14 मौतों की हमको रिपोर्ट हुई है, जिनको हमारे यहाँ से स्वच्छंद राशि स्वीकृत हो चुकी है और उनके अकाउंट्स में ही पैसा पहुंच गया है। 8 बच्चे अभी नागपुर हॉस्पिटल में भर्ती हैं छिंदवाड़ा के, और उनके लिए हम लोग सतत निगरानी के लिए एक टीम भी गठित कर दी गई प्रशासनिक स्तर पे। डॉक्टर प्रवीण सोनी, जिन्होंने ये सिरप बच्चों को दिया था, और दवा बनाने वाली कंपनी पर एफआईआर दर्ज की गई है। प्रशासन ने दवा गोदाम को सील कर दिया है और कई दवा दुकानों को बंद कराया गया। डीईजी एक जहरीला रसायन है जो पहले भी कई देशों में बच्चों की मौत का कारण बन चुका है।